KTM RC इंजन हीट किस वजह से होते हैं? ठीक है, इंजन हीट तो होते हैं। इंजन सीज किस वजह से होते हैं मैं आपको वो ही बता देता हूँ। इंजन सीज क्यों होते हैं? ठीक है, इंजन सीज होने का जो सबसे बड़ा पॉइंट होता है वो होता है अपना, जैसे हमारा एक्सीडेंट हुआ है और बाइक गिर गई, उसका कूलेंट सारा लीक हो गया, उसके बाद भी अगर हम बाइक चलाएं उस वजह से इंजन इसका सीज हो सकता है। ठीक है, आपकी बाइक जब भी गिरे, आपने कभी भी बाइक नहीं चलानी, आपने ना टो करा के सीधा मैकेनिक के पास लेके आनी है, इसका कूलेंट पूरा लेवल का करा के, उसके बाद अपने बाइक मैकेनिक को एक बार चेक करा के फिर चलानी है। इस KTM का इंजन इसी वजह से हीट हुआ है, क्योंकि इस बाइक का एक्सीडेंट हुआ, इसका कूलेंट लीक हुआ, इस भाई ने बाइक चलाई और इसका इंजन सीज हो गया। चलो हम इंजन खोल के देखते हैं कैसे होएगा। चलो ठीक है। तो भाई मैंने इसकी टैंक ओपन की थी और टैंक ओपन करने के बाद इसका हेड के ऊपर चार्ज करने के बाद इसका हेड का कवर ओपन हो जाता है। उसका मैंने मैग्नेट ओपन किया था कि शायद इसकी सेल्फ की गरारी ना टूटी हो, चेक करने के लिए कि उसके वजह से भी जाम होता है। ठीक है, पर इसका मैग्नेट एकदम ही जाम है। ठीक है, बिल्कुल ही नहीं घूम रहा, इसका मतलब कि पिस्टन सीज हो गया है। हम ना अब इसका पिस्टन खोल के देखते हैं। ठीक है, आप ना चेक करो इसका इंजन किस वजह से हीट हुआ है। ठीक है, मैंने अभी इसका ऑयल कनट खोला था, इसमें कूलेंट और इंजन ऑयल दोनों मिक्स है। ठीक है, ये देखो, ठीक है, ये चेक करो, दिख रहा है आपको? जैसे बाइक गिरी ना, इसका मतलब कि कूलेंट सारा इंजन में पहुंच गया और इसका इंजन सीज हो गया। ठीक है, अपनी गलती के वजह से हुआ ये। इंजन ओपन करने के लिए मैंने ज़्यादा कुछ नहीं ओपन किया। ठीक है, एक एक्शन मैंने ये ओपन किया, दूसरा ये किया। ठीक है, वहाँ से इसके अर्थ उतारा है, फ्रंट से आप देख सकते हो। टच की वायर ओपन की है, सेल्फ ओपन की है, ढोलकी का क्लब ओपन किया है। ठीक है, आपने सिर्फ वायरों का ध्यान रखना है। ठीक है, एग्जॉस्ट की वायर है ये भी टेम्परेचर की, ये इंजन की टेम्परेचर की वायर है। ठीक है, ये आपने कूलेंट की पाइपें उतार लेनी है। ठीक है, ये वाले बोल्ट उतार लेने 6 नंबर एलकी के, और यहाँ पर होता है ऐसा एक एक्सल में 14 नंबर का। ठीक है, बाकी ठीक है, एक यहाँ से ओपन कर लेना, बाकी इसमें कुछ नहीं है, सिंपली ओपन हो जाता है। ठीक है, मैंने इसके क्लम्प भी ओपन कर लिए थे पहले। ठीक है, इंजन हमारा बाहर है, मैं थोड़ा आगे करके फिर दिखाता हूँ आपको। ठीक है, इसका इंजन ओपन कर लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले ये 8 नंबर के 2 बोल्ट ओपन करना है, चैन एडजस्टर ओपन कर लेना है सबसे पहले। ठीक है, आपने इसका ध्यान रखना है किस साइड से खोला है। ठीक है, ये है ना यहाँ पे लिखा हुआ कुछ, ये अपना आएगा राइट साइड इंजन के। ठीक है, मतलब कि नीचे की साइड इंजन के। ठीक है, इसको अपने ध्यान रखें, इंजन की नीचे की साइड आएगी इस तरह से। ठीक है, इस तरह से फिट होएगा ये। पहले 8 नंबर का ओपन कर लेते हैं ये हमने 8 नंबर के 4 बोल्ट ओपन कर लेना है। ठीक है, उसके बाद हमारी केम बाहर आ जाएगी। ठीक है, आपने ध्यान रखना है। ठीक है, बड़े छोटे होते हैं ये। ठीक है, ये छोटा है। ठीक है, ये बड़ा है, और ये दोनों सेम साइज के हैं। ठीक है, सबसे छोटा है इस साइड का अंदर का। ठीक है, सबसे छोटा है ये। सबसे पहले फ्रंट वाली गरारी निकालनी। ठीक है, जाएगी बाहर। ठीक है, अब इनका सेट बाहर करना है। ठीक है, इसका सेट बाहर आ गया। ठीक है, ऐसे ये अपना अपने चैन को संभाल के रखना है, चैन अंदर ना जाए। ठीक है, और आपने इसके जैसे सिम निकालना है, आपने उस पर या तो कुछ लिख के रखना है। सभी इसके जो सिम है वो अलग अलग रखना है। ठीक है, सिम किस तरह से निकलेंगे वो दिखा देता हूँ। ठीक है, ये मैग्नेट पेन लेना आपने। ठीक है, ये हमारा पहला। ठीक है, ये हमारा पहला सिम। ठीक है, पहला सिम है हमारा, ये सेकंड है। ठीक है, ये सेकंड, थर्ड निकाल लेते हैं। ठीक है, ये थर्ड।
ये हमारा 4, ठीक है। हमारा चारों सिम हमारे बाहर आ गए, ठीक है। अब हम इसका हेड ओपन कर लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले ये 14 नंबर के बोल्ट ओपन कर लेना है, 4, ठीक है। 2 अंदर होते हैं, 2 बाहर होते हैं। इसका हेड बाहर आ जाएगा, ठीक है, 6 बोल्ट ओपन करके। अब इसका पिस्टन चेक कर लेना, ठीक है। इसका हेड है, ये बैक और ये फ्रंट, ठीक है। ये किट निकाल लेते हैं, ठीक है। इसकी पैकिंग साफ दिख रहा है कि पिस्टन जाम है, ठीक है। कोई नहीं, पिस्टन निकाल लेते हैं। जब इतना खोल लिया तो ठीक है, पिस्टन भी खोल लेते हैं। पिस्टन खोलने के लिए आपने सिर्फ किट निकाल लेनी है। किट खोलने के लिए आपने कोई भी स्क्रू ओपन नहीं करना, सिर्फ किट ओपन करनी है, ठीक है। किसके किट आपने किस तरह से ओपन करनी है वही मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। आपने लेनी है सबसे पहले चैम्बर हथौड़ी। देख सकते हो किस तरीके से जाम है। निकालना काफ़ी मुश्किल होएगा पर फिर भी निकाल देते हैं, ठीक है। हमारा ठीक है, ये हमारी किट बाहर आ गई है। और किट की एक आपको ख़ास चीज़ दिखाता हूँ, इसकी किट टूट गई है, ठीक है। किट टूट गई है इसकी, वो क्यों टूटी है वो भी चेक करते हैं। क्रैंक भी इसकी जाम हो गई है, ठीक है। किट इसकी यहाँ से टूट गई है, किट चेक कर सकते हैं। अब इसकी किट टूट गई है, बाहर से भी दिख रहेगा, ठीक है। क्रैंक भी इसकी ओपन कर लेते हैं। तो गाइस मैंने कनेक्टिंग रोड मैंने इसकी बाहर की थी और आप पिस्टन की हालात देख सकते हो। इस साइड से पिस्टन टूटा है और इसकी राड देखो, कनेक्टिंग राड कैसे मुड़ गई है। मुड़ तो गई है पर ये क्रैंक के अंदर इसका बोल्ट कैसे टूट गया, चेक कर सकते हो कितनी गंदी तरीके से टूटा। इसकी कनेक्टिंग राड चेक करो, दोनों के दोनों बोल्ट टूटे हुए हैं, एक उधर एक उधर। ये इसकी पत्ती की हालात देखो क्या हो गई है, ख़त्म हो गई। इसका बोल्ट चेक करो, ये देखो कैसे टूट गई। अब बताओ ये टूट कैसे सकती है, कमेंट करके मुझको ज़रूर बताना ये टूट कैसे सकती है।